हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक की ओर से आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं यामा नेचुरल साउंड कैसेट डेक। इसका मॉडल नंबर है KXW321 KXW321, जो कि फुल प्रोलॉजिकल फिंगर टच लॉजिक कंट्रोल में आती है। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं कई बार ये प्रोडक्ट डाल चुका हूं। काफ़ी इसका अच्छा रिस्पांस आप लोग देते हो, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये पीस भी काफ़ी दमदार होता है। ऑटो रिवर्स में दोनों मैकेनिज़्म इसकी होती हैं। और यामा जो कि नेचुरल साउंड, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस इसकी डेक कैसेट डेक की आती है। चलिए मैं इसको चला कर दिखाता हूँ। उससे पहले मैं इसको फंक्शन आपको बता देता हूँ। ये स्टैंड बाई पावर ऑन ऑफ के लिए है। एक काउंटर मीटर रीसेट 1, रीसेट 2, डायरेक्शन 1 एंड डायरेक्शन 2, यानी कैसेट ए के लिए डायरेक्शन ऑटो रिवर्स आप यहाँ से कर सकते हैं, और कैसेट बी के लिए ऑटो रिवर्स आप यहाँ से कर सकते हैं। बाकी इसी तरीके से प्ले फॉरवर्ड रिवर्स, ऐसे ये कैसेट ए का प्ले रिवर्स फॉरवर्ड, और ये स्टॉप वगैरह, ये इसका एजेक्ट होता है, ये देख सकते हैं। मैं कोई कैसेट लगाता हूँ, कैसेट 1 प्ले करेंगे। मैं भी शराफत से जीता मगर मुझको शरीफों से लगता था डर। सबको पता था मैं कमजोर हूँ, मैं इसलिए आज कुछ और हूँ, कुछ और हूँ, कुछ और हूँ। नायक नहीं ये ऑटो रिवर्स। आप यहाँ से स्टॉप करके इसका फॉरवर्ड कर सकते हैं, ये देख सकते हैं। और स्टॉप करके फिर आप इसका रिवाइंड कर सकते हैं। ये स्टॉप, ये प्ले। बाकी डोल बाई एनआर ऑन ऑफ वगैरह यहाँ से आप कर सकते हैं। ये देख सकते हैं डोल बाई एनआर, ये क्रोम के लिए, ये नॉर्मल के लिए। आइए मैं कैसेट 2 चला कर दिखा देता हूँ। दोनों मैकेनिज़्म की ट्यूनिंग और फाइन ट्यूनिंग एक जैसी ही है, इसलिए मैं एक ही कैसेट चला कर दिखा रहा हूँ। कुछ और हूँ, कुछ और हूँ। नायक नहीं, नायक हूँ मैं। ये डायरेक्शन देख सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं इसका फॉरवर्ड, ये स्टॉप करेंगे रिवाइंड, स्टॉप करेंगे प्ले। ये काउंटर रीसेट करने के लिए आपको ये दबाना होगा। काउंटर रीसेट हो चुका है। और ये स्टॉप, काफ़ी बहुत बढ़िया आवाज़ है, क्लियर साउंड एकदम दोनों मैकेनिज़्म में आ रही है। चलिए मैं इसकी बैक साइड और दिखाता हूँ। देख सकते हैं ये इसकी बैक साइड है। यहाँ देख लेते हैं वोल्टेज सिलेक्टर्स है। ये इसके 110, 120, 220, 240, जो कि 240 पे ऑपरेट है। इसको आपको यहीं रहने देना है। बाकी ये यामा मॉडल नंबर वगैरह, यामा कॉरपोरेशन, ये सीरियल नंबर, ये दिखा देता हूँ मैं आपको। RC जैक के बारे में, ये एम्पलीफायर की लाइन आउटपुट का प्ले आप यहाँ लगा सकते हैं। रिकॉर्डिंग लेने के लिए लाइन आउटपुट आप यहाँ पर लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, मैं इसकी प्राइस और बताता हूँ। तो देखा दोस्तों आपने ये यामा नेचुरल साउंड कैसेट डेक, जिसका मॉडल नंबर है KXW321, और फुल वर्किंग और मिंट कंडीशन में, बहुत अच्छी कंडीशन में मेरे पास सेट आया है। जैसा कि अभी पहले भी मैं इसको डाल चुका हूँ। इस टाइप के सेट तो अक्सर अच्छी कंडीशन में ही आते हैं। तो ये जिस भाई ने लेना हो, परचेज़ करना हो, तो मैं देता हूँ इसको केवल 8000 ओनली, 8000 रुपये का ये आपको मिलता है। इसको लेने के लिए आप मुझसे मिल सकते हैं या संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।